सो गाइस, आज हम करने वाले हैं एक न्यू वॉशिंग मशीन का रिव्यू, जो कि साल भर 1 ईयर तक के हमने यूज़ कर ली है। उसका एक्सपीरियंस भी हम आपको साथ ही साथ देंगे। सो वीडियो को किसी भी ना देरी करे शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। Hello guys, you are welcome back in my new video. This video is so interesting. I hope you will enjoy, have some fun and you learn a new in technology line. You see the Shartaj technology channel. So let's start the video. सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो पर क्लिक करने के लिए और अपना कीमती से कीमती वक्त देने के लिए। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड आप फर्स्ट ऑफ ऑल देख सकते हैं कि कितना प्यारा लुक आ रहा है वॉशिंग मशीन का। जो आप एक सिंपल मिडिल क्लास पर्सन ख़रीदना चाहे तो इसे इजीली खरीद सकता है। बहुत ही सिंपल वॉशिंग मशीन है, ज़्यादा डिजिटल नहीं है। एंड आप यहाँ पर सामने की साइड देख सकते हैं जो ब्लू एंड वाइट में कॉम्बिनेशन है। एंड यहाँ पर एलजी का लोगो एंड नेम है। और इंडियाज़ फर्स्ट रेट ऑफ मीन्स के जो रेट है उनसे भी इसे कुछ खतरा नहीं है। एंड 4 स्टार रेटिंग के साथ ये आपको मिलती है, जिसमें आप इसे स्क्रीनशॉट लेकर भी आप इसके डिटेल जो सामने है वो देख सकते हैं। एंड ये देखिए पास में मैंने कर दिया है। आप यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और पढ़ लीजिए। पूरी पावर सेविंग गाइड है यहाँ पर। एंड हम अब आगे बढ़ते हैं और आपको आगे का और रिव्यू देते हैं, जिसमें हम सामने यहाँ पर जो पूरी फ्रेम है उस पर तरह तरह के स्विच है, उसे हम आपको बताएंगे कि कौन सा स्विच किस तरीके से यूज़ में आता है। फर्स्ट ऑफ यहाँ पर है वाटर सिलेक्टर, जिसमें हमें यहाँ पर स्पिन ऑन है तो इसे इधर कर देंगे तो यहाँ पर वॉश ऑन हो जाएगा। मीन्स ये कि इधर रहेगा तो स्पिन होगा एंड इधर रहेगा तो कपड़ों को अच्छी तरीके से वॉश भी करेगा। एंड सेकंड यहाँ पर हम देख रहे हैं वॉश टाइमर, कि हमें कितने मिनट तक के कपड़ों को वॉश करना है। यहाँ पर हम इसे इधर घुमा के दिखा देते हैं आपको कि ये देखिए यहाँ पर आपको घुमा के दिखा दिया है कि यहाँ पर आप इतने मिनट के वॉश कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आप इसमें 15 मिनट तक के कर सकते हैं। इसके बाद डोंट रोटेट लिखा हुआ आप देख सकते हैं। एंड इसके बाद है वाटर सिलेक्टर, जिसमें हमें जेंटल, नॉर्मल एंड स्ट्रॉन्ग ये 3 मोड हमें मिलते हैं, जिसमें जेंटल, नॉर्मल और एक स्ट्रॉन्ग है। जी हाँ, हमें जिस भी मोड पर इसे कपड़ों को धोना है उस हिसाब से हम सिलेक्ट कर सकते हैं। हम ये पिन को इधर साइड में करते हैं। एंड यहाँ पर थर्ड है ड्रेन सिलेक्टर। ड्रेन सिलेक्टर मीन्स गाइस के इस स्विच को ऑन करेंगे तो जो गंदा पानी है, मैला पानी है, वो बाहर निकल आता है। इसमें से वॉइस राइन्स पे रहने देंगे तो नहीं निकलेगा, ड्रेन कर देंगे तो इसमें से पानी निकल आएगा। हम इसे अभी आपको तरीके से इसे आप ऐसा तरीके से मान लें तो पानी जो भी गंदा पानी है वो बाहर आ जाएगा। जब ये पानी जब गंदा हो जाता है, जब इसे निकालने के लिए करते हैं, ज़्यादा पानी अपन भर देते हैं वॉशिंग मशीन में तो इसे सिलेक्ट करते हैं और घुमाते हैं। एंड थर्ड है स्पिन टाइमर। ये गाइस कपड़े सुखाने का है, जिसमें इसे में हमें मैक्सिमम 5 मिनट्स की जो है टाइम मिलता है। 5 मिनट्स की टाइम मिलता है 5 मिनट्स का टाइम मिलता है, जिसमें हमें 5 मिनट से ज़्यादा आगे ले जाओगे तो डोंट रोटेट। इसमें सिर्फ 5 मिनट्स की का ही टाइम मिलता है। एंड यहाँ साइड में आप देख सकते हैं एलजी का लोगो एंड एलजी का नेम है। एंड 6.5 kg का इसका वेट है। ज़्यादा वेट नहीं है, हल्की फुल्की है, काफ़ी अच्छी है। आप इसे इजीली कैरी करके कहीं पर ले जा भी सकते हैं यदि आप ले जाना चाहें। एंड यहाँ पर इसकी पिन देख सकते हैं जो ISI कंपनी की है, जिसमें 3 इसमें दी गई है पिन। मीन्स अगर जो 3 मुँह का स्विच आता है हम इसे उसमें लगा सकते हैं, जो कि काफ़ी सेफ्टी के साथ हमें पिन मिलती है, जिसमें जो पिन में से 3 मुँह आते हैं वो ज़्यादा सेफ्टी का काम करती है गाइस, ये तो आप भी जानते होंगे। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके साइड का लुक। साइड में से ये इस टाइप से दिखती है, इसमें ब्लू और वाइट का कॉम्बिनेशन है। एंड यहाँ पर आगे जो ये ऊपर की साइड आप देख रहे हैं
से 1 मिनट आपको बताते हैं हम। ये जो है यहाँ पर, इसे पकड़ के एक हैंडल के रूप में आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे पकड़ने में, वॉशिंग मशीन को पकड़ने में इजीली पकड़ सकते हैं हम। एंड यहाँ पर इधर दूसरे साइड का लुक देखिए। यहाँ पर ये भी सेम लगभग वैसे ही है। एंड यहाँ पर भी ये हैंडल टाइप के पकड़ने का है, जिसे आप पकड़कर वॉशिंग मशीन को इजीली कैरी कर सकते हैं। एंड बारी आती है बैक साइड की। बैक साइड का आप व्यू देख सकते हैं। इसमें भी ज़्यादा कुछ डिजिटल टाइप नहीं है, सिंपल सा है। एंड यहाँ पर नीचे यहाँ पर पाइप दिया है, जो इससे जो पानी मैंने आपको बताया था कि जहाँ से पानी निकलता है, जो पानी ओवरलोड हो जाता है या फिर जो गंदा पानी हमें बाहर निकलना था उसे यहाँ से निकाल सकते हैं, वो सुई घुमाएंगे तो। एंड यहाँ पर पिन दी है, यहाँ से जो पिन दी है इतनी लंबी है गाइस, आप देख सकते हैं। ये देखिए गाइस, इतनी लंबी है पिन है। एंड यहाँ पर आपको ये जो वॉशिंग मशीन जो भी दिक्कत आ जाती है, इसे खोलकर आप वॉशिंग मशीन ठीक कर सकते हैं, क्या या देख सकते हैं क्या दिक्कत है। मगर हमें तो अभी तक ये गेट खोलने की, इसकी ये जो भी दिया है, ये खोलने की अभी तक हमें ज़रूरत नहीं पड़ी है। 1 ईयर से हम इसे यूज़ कर रहे हैं, मगर अभी तक हमने इसे नहीं खोला है। अभी तक ये काफ़ी अच्छी चल रही है। बस पानी डालो एंड स्विच ऑन करो। सो आपने बैक साइड भी देख ली है। एंड यहाँ पर आप ऊपर की साइड, फ्रंट साइड भी देख ली है। अब इसे अंदर का हम आपको इंटीरियर दिखाते देखिएगा। ये जो इंटीरियर है ये भी काफ़ी सिंपल सा है। एंड यहाँ पर कुछ इसके यूजेस लिखे हैं। पानी के निरंतर बहने की समस्या, जो कि गाइस आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर पूरा पढ़ सकते हैं। एंड यहाँ पर आप देखिए नीचे एक गोल चक्री टाइप दी है बड़ी सी, इसे अभी हम आपको दिखाते हैं। एंड सेकेंड आप यहाँ पर कुछ जाली टाइप से दिया हुआ है। सच कहूँ तो गाइस मुझे भी नहीं पता है जाली टाइप का किस यूज़ में आता है। एंड हम आगे बढ़ते हैं और आपको वॉशिंग मशीन ऑन कर दिखाते हैं। देखिए गाइस, यहाँ ये जो चक्री है इस प्रकार से घूम रही है। और गाइस ये चक्री जब घूमती है तो उससे ही कपड़े वॉश होते हैं। सो ये काफ़ी सिंपल है, आप भी इसे काफ़ी आसानी से यूज़ कर सकते हैं। देन हम आपको अब सेकेंड दिखाते हैं। सेकेंड जो उसका कपड़े सुखाने का केबिन है जो है वो दिखाते हैं। सो आप यहाँ पर ये देखिए गाइस, कपड़े सुखाने का जो केबिन है वो है। इसे अंदर से एक सेफ्टी के लिए और ढक्कन है। एंड यहाँ पर आप देखिए इसमें जो ये होल है छोटे छोटे, इसमें से जो एयर निकलती है और हमारे कपड़े सूखते हैं। एंड गाइस और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो पोजीशन है सावधान रहने की, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसे वीडियो को पुश कर। एंड गाइस अब हम आपको बताते हैं कि जो इसकी मेन चीज़ है कि जो कपड़े सुखाने के लिए हमें इसका जो ये ढक्कन है, इसे हमें ओपन कर हम कपड़े नहीं सुखा सकते। इसे हमें क्लोज़ करना होगा पूरी तरीके से, ये वाला भी और इसके ऊपर जो है वो भी, तो ही हमारे कपड़े सूखेंगे, तो ही ये जो है घूमेगा और उसकी हेल्प से हमारे कपड़े इजीली सूख जाएंगे। यदि आप इसे ढक्कन को ओपन करते हो, नो से घुमाते हो स्विच ऑन कर तो ये कपड़े नहीं सूखेंगे, वो रोटेट ही नहीं होगा। सो अब आप समझ ही गए होंगे इस पूरी वॉशिंग मशीन को यूज़ करने का तरीका। एंड इसके बारे में मैंने जो भी बताया होगा, आई होप कि आपको सब समझ में अच्छी तरीके से आया होगा। सो गाइस आपने वीडियो एंड तक देखी है, मीन्स कि आपको वीडियो पसंद आई है। एंड यदि वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट कर लीजिए।
सो गाइस, आपको मेरी ये वॉशिंग मशीन रिव्यू वीडियो आई होप कि पसंद आई होगी। देखिए गाइस, मैं बहुत मेहनत कर ये वीडियो बनाता हूँ और ये सोचकर ये वीडियो बनाता हूँ कि आप मुझे बहुत सपोर्ट करेंगे, मगर गाइस आप वीडियो को पूरा देखते भी नहीं हो। लाइक और सब्सक्राइब करना तो बहुत दूर की बात है, वीडियो को पूरा देखते भी नहीं हो गाइस आप। गाइस मैं बहुत मेहनत से वीडियो बनाता हूँ। थैंक यू सो मच फॉर वॉच दिस वीडियो।